हेलो एवरीवन। सो या जैसे लॉकडाउन चल रहा है मुझे बहुत भूख लगती है। भूख लगे ना लगे मुझे हमेशा कुछ ना कुछ खाने का मन करता है। प्रितेश भी घर पे रहता है तो और ज़्यादा मन करता है। तो मैंने सोचा क्यों ना कुछ हेल्दी खाएं इंस्टेड ऑफ ईटिंग जंक फूड। तो आज का वीडियो मेरा इसी बारे में है कि कैसे हम हेल्दी स्नैक्स बना सकें एंड दैट टू विदाउट मच एफर्ट। सो या लेट्स स्टार्ट। मेरी प्रायोरिटी है कि हम यहाँ बेसिक इंग्रेडिएंट्स यूज़ करें, हेल्दी फीलिंग हो, रिफ्रेशिंग टेस्ट और मिनिमम एफर्ट्स। तो आज हम 4 हेल्दी एंड इजी ब्रेकफास्ट बनाएंगे जो है ब्राउन ब्रेड पोहा, चिकपी चाट, ओट्स और मूंग डोसा। दिख रहा है ना यम्मी। सो वेलकम टू विनीस कुक बुक। प्लीज़ डू लाइक एंड सब्सक्राइब इफ़ यू लाइक व्हाट आई मेक। पहले हम बनाएंगे ब्राउन ब्रेड पोहा। मैंने थोड़ा बटर लिया और उसमें थोड़ा जीरा डाला, फिर थोड़े कटे हुए प्याज, आलू जो कि कम्प्लीटली ऑप्शनल है, थोड़ा सा नमक, मूंगफली, टमाटर, पनीर। आप इसमें और भी वेजीज अपने हिसाब से ऐड कर सकते हैं, थोड़ा सा धनिया पत्ता। अब मैं ब्रेड को इस तरह से स्लाइस कर लूँगी। मैंने ब्राउन ब्रेड लिया है, आप कोई भी ब्रेड ले सकते हैं विच यू फाइंड हेल्दी। आप इसमें अपने हिसाब से वेजिटेबल्स डाल सकते हैं अकॉर्डिंग टू योर ओन चॉइस। मैं यहाँ थोड़ा मैगी मसाला ऐड कर रही हूँ, आप गरम मसाला भी ऐड कर सकते हैं, इससे टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है। अब इसमें हम ब्रेड को ऐड कर देंगे एंड इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। ये बहुत ही फिलिंग होता है। इसमें मैं थोड़ा सा लेमन जूस ऐड कर रही हूँ, आप इसमें आमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। यस, ग्रेटेड चीज़। नाउ इट्स रेडी टू ईट। एंजॉय गाइस। सो अगली रेसिपी है चिकपी चाट की। सो यहाँ सबसे पहले हम 2 कटोरी करीब काबुली चना 6 से 8 घंटे के लिए भिगा देंगे। उसके बाद हम एक आलू के साथ इसे प्रेशर कुक कर लेंगे। आलू यहाँ कम्प्लीटली ऑप्शनल है, मैंने आलू का छिलका नहीं निकाला है। इसे अच्छे से मैश कर लेंगे। इसके बाद इसमें जो चना है वो ऐड कर देंगे स्ट्रेन कर कर। फिर थोड़ा काला नमक ऐड करेंगे, थोड़ी दही, थोड़ा जीरा पाउडर, कटा हुआ प्याज। आप इसमें टमाटर, धनिया पत्ती ये सब भी ऐड कर सकते हैं। मैंने थोड़े से ऑयल में थोड़ा राई और करी लीव्स को तड़का लगाकर इसमें डाल दिया है, इससे और भी यमी हो जाता है ये। इसमें थोड़ा सा नींबू का रस डाला है। अब हम इसे बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये एक बहुत ही अच्छा प्रोटीन सोर्स है एंड एट द सेम टाइम बहुत हेल्दी भी है। तो ये आप शाम के स्नैक में या एज अ डिनर खा सकते हैं। इसमें मैंने थोड़ा सा चीज़ डाला है, इससे थोड़ा एनहांस हो जाता है टेस्ट। सो या टाड़ा, रेडी टू ईट। है ना बहुत सिंपल और यमी। अगली रेसिपी है ओट्स की। ये मेरा सबसे फेवरेट वर्जन है। इसमें सबसे पहले हम थोड़ा घी ले लेंगे, इसमें 30 से 40 ग्राम ओट्स डालकर इसे अच्छे से भून लेंगे। अब इसमें करीब 200 ml दूध डालेंगे जो 1 ग्लास के बराबर है और इसे 2-3 मिनट के लिए अच्छे से पकने देंगे। ये 2 ही 3 मिनट में पक जाता है। अब इसमें मैं थोड़ा सा काजू डाल रही हूँ, आप बादाम, किशमिश या अपने मन का कोई भी नट्स डाल सकते हैं। इसमें 1 चम्मच शहद डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये पक चुका है, अभी इसे हम एक बाउल में निकाल लेंगे। अब एक बनाना ले रही हूँ मैं पका हुआ, आप कोई भी अपने पसंद का फ्रूट इसमें डाल सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी लगता है बनाना का फ्लेवर। सो अब इसमें ऊपर से थोड़ा सा हनी ड्रिजल कर लूँगी, आपको चाहिए तो नट्स भी डाल सकते हैं। या इट्स रेडी टू ईट। है ना सिंपल। अगली रेसिपी है मूंग डोसा की। इसे पेसरट्टू भी कहा जाता है आंध्रा में। इसके लिए मैं करीब 100 ग्राम मूंग रात भर भिगो लूँगी या फिर 6 से 8 घंटा भिगोकर इसे अच्छे से धोकर ग्राइंडर में डाल लेंगे। इसमें मैं थोड़ा अदरक डाल रही हूँ, थोड़ा कटा मिर्च, थोड़ा धनिया का स्टेम और थोड़े प्याज।
इसमें थोड़ा ही वाटर ऐड करना है, बहुत ज़्यादा पानी नहीं होना चाहिए, और इसे एक अच्छे फाइन पेस्ट बनाकर ग्राइंड कर लेंगे। कुछ इस तरह से लगना चाहिए। अब इसे मैं इस बोल में निकाल लेती हूँ। अब इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे क्योंकि हमें डोसा बनाना है। इसमें थोड़ा हल्दी ऐड करेंगे और नमक और कटा हुआ धनिया। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हल्दी डालने से इसमें एक बहुत अच्छा रंग आ जाता है और इसे फर्मेंट करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। इसमें जीरा पाउडर भी ऐड करना है, ये मैं डालना भूल गई थी। इसे हम डायरेक्ट ग्राइंड करके बना सकते हैं। अभी एक मीडियम हीट पैन में इसे फैला लेंगे। ये एक इंस्टेंट डोसा है गाइस, इसे तुरंत बनाया जा सकता है। अब इसमें मैं थोड़ा सा घी डालूंगी। आप ऑयल भी डाल सकते हैं, मुझे घी ज़्यादा अच्छा लगता है। थोड़ी देर में ये पक जाता है। आपको चाहिए तो आप लिड भी लगा सकते हैं। फिर आप इसे ऐसे पलटा लीजिए लाइक अ प्रो। या दैट्स इट गाइस, ये रेडी है। आप इसे किसी भी चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं एंड इट्स वेरी हेल्दी एंड यमी एट द सेम टाइम। रेडी टू ईट। आपने अपना समय निकालकर इस वीडियो को देखा, उसके लिए दिल से थैंक यू। मेरे चैनल को ज़रूर लाइक एंड सब्सक्राइब करिए इफ़ यू लव व्हाट आई मेक। सी यू।